इंदौर बाईपास पर ओपन हो चुका है एक ऐसा रेस्टोरेंट जहाँ पर आपको इतनी यूनिक आउटडोर सिटिंग मिलने वाली है। मैं बात कर रही हूँ 8 PM किचन की, जो एक प्योर वेज रेस्टोरेंट है और जो वन ऑफ द मोस्ट एस्थेटिक रेस्टोरेंट्स में से एक है। यहाँ पर आपको बहुत ही डिलीशियस फूड मिलने वाला है विद सो गुड एम्बियंस। यहाँ पर आपको बहुत सी ऐसी डिशेस मिलेंगी जो आपने पहले कभी ट्राई नहीं करी होगी। जैसे कि मैंने ट्राई किया था ट्रिपल चीज कुलचा और कॉर्न चाइनीज पुलाव, जो कि बहुत ही टेस्टी थे। बाय द वे यहाँ पर आप इंडियन, चाइनीज, तंदूर, कॉन्टिनेंटल सभी टाइप के डिशेस एंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ का हाइजीन भी काफी अच्छा है। तो अगर आप एक ग्रेट एम्बियंस के साथ डिलीशियस फूड एंजॉय करना चाहते हैं तो आज ही आ जाओ 8 PM किचन, जो आपको द एक्सोटिका से स्ट्रेट जाकर थोड़ी ही दूर पर मिल जाएगा।